हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल पे। आज आप देखेंगे मेरा यूई वंडर बूम का अनबॉक्सिंग और साउंड टेस्ट। यूई यानी कि अल्टीमेट ईयर्स, जो कि लॉजिटेक की कंपनी है, जिन्होंने अभी हाल में इंडिया में लॉन्च किया है यूई का वंडर बूम। चलिए डब्बा खोल के देखते हैं डब्बे के अंदर क्या है। पैकिंग काफ़ी अच्छी है। ये देखिए दोस्तों, ये है ग्रे कलर के अंदर है, ये स्टोन ग्रे। दोस्तों यूई ने ये लॉन्च किया है, यूई रोल के ऊपर है और यूई बूम 2 के नीचे आता है, मतलब मिड रेंज का डिवाइस है ये। सामने की तरह यूई का लोगो, ये प्लस माइनस वॉल्यूम का बटन दिया हुआ है। देखते हैं डब्बे में और कुछ है कि नहीं। डब्बे में और कुछ है कि नहीं। हाँ, शायद इसके अंदर कुछ होना चाहिए नीचे। खोल के देखते हैं। जी हाँ, इसमें माइक्रो यूएसबी केबल है। माइक्रो यूएसबी केबल है, गुड, अच्छी क्वालिटी की है। और कुछ है कि नहीं देखते हैं। कुछ डॉक्यूमेंटेशन है। चार्जर नहीं दिया गया है, खाली लीड दी गई है। आप अपने कोई भी चार्जर में लगा लीजिए। इसमें दोस्तों बता दूं आपको मैं कि IPX7 ग्रेड है और ये 5 फीट तक अगर आप इसको गिराते हैं तो ये इसको कुछ नहीं फ़र्क पड़ता। इसका जो वज़न है 425 ग्राम है। पोर्ट की बात कर लेते हैं। इसके अंदर इन्होंने माइक्रो यूएसबी पोर्ट दिया है, लेकिन इन्होंने इसके अंदर ऑक्सिलरी पोर्ट नहीं दिया है। खाली माइक्रो यूएसबी पोर्ट दिया है, ऑक्सिलरी पोर्ट नहीं दिया है। यहाँ हैंगिंग के लिए स्ट्रैप है। ये पेयर करने के लिए दूसरे यूई से बटन है। चलिए इसका साउंड टेस्ट करके देखते हैं। बैटरी बैकअप मैंने इसका चेक किया है, लगभग 10 घंटे तक चलती है। अगर आप मेरा यूई